एक जंगल में एक शरारती बंदर और एक गुस्सैल कुत्ता रहता था। दोनों की कभी नहीं बनती थी। सुबह होते ही बंदर कुत्ते की हड्डी छुपा देता और कुत्ता गुस्से में बंदर को दौड़ा देता। एक दिन दोनों खाने के लिए लड़ते लड़ते गहरे गड्ढे में गिर गए। बाहर निकलने का कोई रास्ता नहीं था। तब बंदर बोला, अगर लड़ते रहे तो यहीं मर जाएंगे। कुत्ते ने हामी भरी। दोनों ने मिलकर एक दूसरे की मदद की और बाहर निकल आए। उस दिन से दोनों ने समझ लिया, लड़ाई से नुकसान, साथ से समाधान।